आज आपण विरोध केला आहे नाही आपल्या सर्वांना माहिती काही दिवसापूर्वी बदलापूरमध्ये ज्या नराधमाने जे कृत्य केलं होतं त्या कृत्याचा निषेध महाराष्ट्रावर झाला महाराष्ट्राच्या सरकारने ते फास्ट ट्रॅकवरती केस चालून त्याला लवकर शिक्षा कशी मिळेल फाशीची शिक्षा कशी होईल तसे प्रयत्न केले परंतु पोलीस कस्टडीतून पळून जाण्याचा प्रयत्न त्यांनी केला पोलिसांनी त्याला एन्काउंटर केलं इन्काउंटर केल्यानंतर जो तिथं राहत होता त्याचं राशन कार्ड तिथलं त्याच्या आईवडील त्या पत्त्यावर राहतात त्या बदलापूर नगरीमध्ये त्याचं अंतिम विधी व्हायला पाहिजे होता पण तो अंतिम युधी तिथं न करता तिथल्या पॉलिटिशनने विरोध केला आणि त्याचा अंतिम युद्ध विधी आमच्या या उल्हासनगरमध्ये शांतीनगरच्या मशानभूमीमध्ये करण्याचा प्रयत्न केला आमच्या पवित्र भूमीमध्ये ह्या नराधामाला इथे दफन करू नका अशी आमची भूमिका होती इंटर आंदोलन आम्ही केलेलं आहे आता या प्रश्न जी म्हणजे पोलिसांची जी भूमिका होती त्याबद्दल तुम्ही काय तक्रार वगैरे करणार का नाही पोलिसांची भूमिका पोलिसांनी पोलिसांचं काम केलं आणि पोलिसां हायकोर्टाचा निर्णय सांगून पोलिसांनी त्यांचं काम केलं पण हायकोर्टांचा कुठेही असा आदेश नव्हता की तुम्ही शांतीनगरच्या किंवा उल्हासनगरमध्ये त्याचं दपन करा पण पोलिसांनी जे दपन उल्हासनगरमध्ये केलं आहे ते उल्हासनगरवासियांवर अन्याय केलं आणि उल्हासनगरवासीय त्याचा निषेध करतात प्रदीप जी आज जो हुआ उसके बारे में आप क्या कहना देखिए जिस तरह से नैसर्गिक न्याय एक अपराधी को मिलता है वो पुलिस इनकाउंटर ने नैसर्गिक न्याय देकर उसकी इनकाउंटर कर दिया इसके लिए पूरे देश के दिलों में एक खुशी की लहर हुई थी कि एक नराधम जो बलात्कार की कृत करता है छोटी बच्चियों के साथ दुर्व्यवहार करता है लेकिन उसके बाद बदलापुर के लोग जब विरोध करते हैं कि उसको अंतिम संस्कार करने के लिए भी बदलापुर में नहीं दिया जाएगा और बदलापुर के लोगों को माना की बात मानी जाती है और उल्लास उल्लासनगर में जा जिस जो पवित्र भूमि है संतों की भूमि है वहाँ पर ऐसे नराधम का यहाँ पर अंतिम संस्कार करना हमें स्वीकार नहीं था हमने हमको यह पता नहीं पड़ा क्योंकि जो पुलिस है उन्होंने यह जानकारी गुप्त रखी थी लेकिन कैसे भी यह बात जब हमें पता पड़ी आनंद फानन में हमने हम शमशान घाट में पहुंचे और उस पुलिस वैन जिसमें बॉडी आ रही थी जिसमें वो शव आ रहा था उसको रोकने का प्रयास किया लेकिन हमको पुलिस ने गिरफ्तार किया बड़जरी से और यहाँ पर आके लाके रखा लेकिन हमारा विरोध है कि प्रशासन ने उल्लासनगर शहर को अपित अपवित्र करने का काम किया है पुलिस की जो तो भूमिका थी उसके बारे में आपका क्या कहना है देखिए पुलिस से जब यहाँ पर हमने बात किया तो उन्होंने कहा कि हाई कोर्ट का आदेश था कि उनको अंतिम संस्कार का जो उनका हक है वो मिलना चाहिए लेकिन पुलिस अपयशी ठहरती है बदलापुर में न करके उल्लासनगर में करती है या कहीं ना कहीं पुलिस ने नहीं करना चाहिए था इसका हम हाँ निषेध करते हैं इस बारे में देवेंद्र फडनवीस करेंगे कि उल्लास की पावन भूमि को पुलिस ने खराब कर दिया है हम अवश्य अपनी भावनाएं हमारे आदरणीय देवेंद्र फडणवीस तक पहुंचाएंगे ताजा घड़ा न्यूज ला सब्सक्राइब करा बेल आईकॉन वर क्लिक करा